बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स फॉर द अस्थमा एंड स्पेशली इफ़ द अस्थमा इज़ एसोसिएटेड विद द ड्राई कफ। अस्थमा के साथ अगर जो है खुश्क खांसी चलती है और उसके साथ चेस्ट के अंदर दर्द भी रहती है और अगर खांसी जो है रात को या कफ जो है वो रात को बढ़ जाती है तो उसके लिए ब्रायोनिया एल्बा मेडिसिन है। ब्रायोनिया एल्बा को 30 CH पोटेंसी या 200 CH पोटेंसी के अंदर लिया जा सकता है। तो व्यूअर्स, I'm Dr. Nasiम Iqbal, woman senior licensed homeopath for the last 30 years. Chronic disorder is my specialty.